होम्योपैथी में डॉक्टर वैक्नलीज का कोफीज कफ सिरप काफ़ी इफ़ेक्टिव है। और ये अगर आप बोल नहीं पा रहे हैं, गले में इन्फेक्शन की वजह से, आप सांस नहीं ले पा रहे हैं कफ की वजह से, चेस्ट में इन्फेक्शन है, किसी भी तरीके का कफ है, खांसी रुक नहीं रही है, तो ये कफ सिरप बहुत इफ़ेक्टिव है। ये कफ सिरप 125 ml की बॉटल में आता है और इसकी शेल्फ़ लाइफ 5 साल है। 125 ml का प्राइस है 111 रुपीज़ अभी प्रेजेंट टाइम में, और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बच्चे और यानी कि अडल्ट्स और बच्चे दोनों ही इस कफ सिरप को ले सकते हैं। बस बच्चों में आप इसकी डोज हाफ़ कर देंगे, अडल्ट से 1 to 2 टीस्पूनफुल ले सकते हैं। लाइए, इसको ट्राई करिए और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।